तो नया लग्जरी आईपैड आया, आईपैड मीन्स टैब। सो ये आपको इंडिया में मुझे लग रहा है मैक्सिमम आपको एक 9-10 हज़ार के ऊपर पड़ेगा। इधर कुवैत में थोड़ा सा कम है, प्राइजेस टैक्स नहीं है इस कारण। सो ये तो चाइना मेड ही रहता है, ऐसा कुछ नहीं है नया, कुछ चाइना का ही रहता है सब कुछ। लग्जरी टच करके इसका नाम है। सो ये है F15 नोटबुक। और इसमें क्या खासियत है, 5G सिम कार्ड सपोर्टेड होता है और IPS और ये सॉफ्टवेयर है, प्लस ये जूम करके कैमरा है इसमें। जूम मतलब जूम कैमरा, वीडियो रिकॉर्डिंग, वीडियो एडिटिंग, वीडियो सब कुछ इसमें हो जाता है। और फिलहाल इसकी खासियत क्या है मालूम है, ये 8 GB रैम प्लस 512 GB उसका सपोर्टेड ये अंदर इंटरनल मेमोरी है। और इसके साथ गिफ्ट क्या मिल जाता है, ये एक नेक बैंड ये मिल जाता है, मतलब ईयरपॉड्स वायर का। और एक छोटा बच्चों के लिए की, और एक हाथ में घड़ी और एक पेन। ये तो इसका एक गिफ्ट ऐसा दे देता है कंपनी। सो फिलहाल तो इसका कलर ब्लैक है और मॉडल है F15, मॉडल F15 है। और इसमें तो उसका कुछ ज़्यादा कुछ दिया ना, इधर है इसके पीछे। तो 8 GB रैम, 512 GB इसका इंटरनल हार्ड डिस्क, और फ्रंट कैमरा 10 मेगापिक्सल और रेयर कैमरा 15 मेगापिक्सल। देखो इतना बड़ी है, क्लियरिटी का कैमरा भी दिया हुआ है। और 3.7 वी 500 mAh बैटरी, और लाइट परफॉर्मेंस, और 8200 नहीं 802, और 11 GB गीगा TBS, ये क्या थोड़ा सा हार्ड है। और कलर है ब्लैक। सो मॉडल है चाइना का ही है। और इसमें देखो 4-5 कलर भी मिल जाता है, और एक कलर दिखाया था सिल्वर कलर का, मगर इसमें तो मुझे लग रहा है नहीं आ रहा है ना ये। हाँ, ब्लैक कलर नहीं क्या ना। तो कलर है ये भी अच्छा लगा था, मैंने ब्लैक कलर का एक चॉइस किया। और इसमें टच देखो 10.1 IPS। सो ये रहेगा इसका। अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। फिलहाल तो अनबॉक्सिंग मतलब शॉप में मैंने थोड़ा सा खोल के देखा था, इतना ये नहीं किया था। ये अनबॉक्सिंग करते हैं। देखो इसमें क्या है, एक कवर है, देखो ब्रांड न्यू कवर। ये भी कवर क्या सपोर्टेड है, मस्त है ऐसा। देखो आप खड़े रह के भी ऐसे रख सकते हैं, एक सपोर्टेड कवर है। उसके साथ एक जो ये है टच पैड। इससे पहले एक जो एक्सेसरीज देखते हैं इसमें क्या क्या मिला है। देखो घड़ियाँ है छोटे बच्चों के लिए, उसके साथ एक हेडफोन और एक चश्मा 3D, ये तो नहीं था दिखाया उधर। और कीपैड चेन का है इसमें डालने के लिए। और उसके साथ एक ये दिया है स्लॉट, USB स्लॉट। USB वन साइड लगा के और ये साइड लगा के आप और USB इसको एक्सटेंशन कर सकते हैं। और इसके साथ एक चार्जर दिया है, इम्पॉर्टेंट है चार्जर मेन, इसके साथ चार्जर दिया हुआ, देखो चार्जर है। और और उसके साथ एक तो ये हो गया, और केबल, उसके साथ एक केबल दिया जाता है इधर यहाँ पे चार्ज करने के लिए। एक खास करके एक आजकल लैपटॉप जैसा ही चलने वाला है कुछ बनाया है इसमें। देखो ये ब्लूटूथ पैड है, उसको आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं इसको। और ये साइड में रख के आप ऐसा साइड में रख के, ये हाथ में रख के ऐसा टाइप करके आप कर सकते हैं। नाइट टच करने के वहाँ पे आपको स्क्रीन पे कुछ टाइप करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ से कुछ आप टाइप करके बना सकते हैं। चलो फिलहाल ओपन करते हैं इसको रखते हैं साइड में। सो वेल देखते हैं फटाफट ओपन करके। देखो आपके सामने खोल रहे नया, देखो ओके ये रहा। फिलहाल देखो यहाँ पे ओपन हो भी गया इजीली, फटाफट ओपन भी हो गया। इससे कितना अच्छा है देखो। और यहाँ पे आप पासवर्ड डाल सकते हैं सेटिंग्स करके, कौन सा आपका नेटवर्क है
यहाँ पे नेटवर्क पासवर्ड भी डाल सकते हैं, हॉटस्पॉट ऑन करके। तो ये फीचर्स है बहुत सारा इसके अंदर, मैंने आपको बोला था वो भी अंदर फीचर्स है। फ़िलहाल तो ये इतना आपको मैं दिखा रहा हूँ। कैमरा क्लैरिटी भी देखो कितना अच्छा क्लैरिटी है, टच भी अच्छा है। फ़िलहाल बच्चों के लिए भी बहुत सारा यूज़ करने के लिए भी अच्छा है, बहुत बच्चों यूज़ भी करने के लिए। देखो 15 मेगापिक्सल भी आपको कम नहीं है। फ़िलहाल देखो हाथ भी कितना क्लीन दिख रहा है इसमें, देखो इतना ही सारा अच्छा है बच्चों के लिए। ब्लैक और ख़ास करके बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। इसमें सिम कार्ड्स का स्लॉट दिया है, मैंने बोला था आपको। यहाँ पे सिम कार्ड और वॉल्यूम कर सकते हैं आप, ये वॉल्यूम अप डाउन। और यहाँ पे पावर बटन, यहाँ से कुछ प्लास्टिक चिपकाया था वो निकाला था मैंने उसको सेफ्टी के लिए। यहाँ पे हेडफोन का जैक दिया है, हेडफोन। और यहाँ पे सिम कार्ड ट्रे दिए हुई है। और सेम सैमसंग एस अल्ट्रा की तरह देखो 3 कैमरा प्लस 1 कैमरा दिया हुआ है, मगर इसमें से एक ही कैमरा चलेगा लग रहा है, क्या 2 चलेगा मालूम नहीं। फ़िलहाल तो इतना दिया है। ये मॉडल भी आप देख सकते हैं, वाईफाई यूजिंग। और यहाँ से USB स्लॉट्स आपको दिखा देता है। यहाँ से 2 स्पीकर है नीचे। और यहाँ पे टाइप C केबल चार्ज करने के लिए। देखो इतना तो कितना क्लियरिटी है, अच्छा। अभी मैंने एक वीडियो प्ले किया हुआ है, अभी रोटेट हो रहा है। देखो देखो कितना मस्त दिख रहा है। देखो ज़्यादा नहीं दिखा सकता है मगर थोड़ा सा देख सकते हैं। ये देखो कितना अच्छा क्लियरिटी है। देखो कितना अच्छा बढ़िया क्लियरिटी है। ये देखो है, देखो कितना बढ़िया है। ऐसा आपको स्क्रॉल भी कितना फास्ट हो रहा है, देखो कितना बढ़िया एकदम मस्त एकदम। देखो टाइगर भी कितना अच्छा दिख रहा है। 4K वीडियोस भी आप इसमें लगा सकते हैं बच्चों के लिए। इतना वीडियो भी लगा के देने के लिए, कार्टून्स भी लगाने के लिए बहुत अच्छा है। देखो कार्टून्स भी देखने के लिए अच्छा है। यहाँ पे देखो कितना मस्त। तो ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा है आईपैड मीडिया पे इसका लग्जरी का। सो आप ये बच्चों के लिए लेके यूज़ कर सकते हैं। ये मस्त है, बच्चों के लिए काम की चीज़ है, बच्चों को टाइम पास के लिए भी। सो इस कारण मैं बच्चों को मैं मेरे बेटे के लिए लिया है। आई होप ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही। तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों।